नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, इस चैनल पर मैं टाइपिंग के कोर्स चलाता हूँ, टाइपिंग सिखाता हूँ, हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग। अगर आप भी टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। दोस्तों, राजस्थान हाईकोर्ट की एलडीसी की जो टाइपिंग होने वाली है, लगभग अभी आप ये मान के चलिए कि लगभग 1.5-2 महीने का समय आपको मिल सकता है। इस समय में आपने इस टाइपिंग को सीखना है और इससे जुड़े कई डाउट्स भी रहते हैं। कोर्ट की टाइपिंग है। अब ऐसा ही एक डाउट है, जैसे किसी ने इंग्लिश की टाइपिंग में 50 की स्पीड निकाल दी और हिंदी की टाइपिंग में उनने 27 की स्पीड नहीं निकाल पाई, 20 की स्पीड निकाली, तो उस कंडीशन में क्या उनको पास कर दिया जाएगा? या फिर जो उनके नंबर हैं वो नंबर उनके 20 के नंबर, 22.5 नंबर जितने भी उनने मांग रखे हैं, वो नंबर क्या उनके इंग्लिश टाइपिंग में ज़्यादा तेज़ टाइप करने पे, ज़्यादा स्पीड लाने पे क्या वो नंबर बन सकते हैं? अगर हमारे हिंदी पे कम भी आएंगे नंबर, क्या इस प्रकार से नंबर जुड़ जाएंगे? तो इस तरह के जो डाउट्स हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये चीज़ क्लियरली कहीं पे लिखी हुई नहीं है। जब नोटिफिकेशन में ये चीज़ें लिखी होती हैं साफ साफ, तो उस प्रकार से आपको बताया जाता है। ये चीज़ कहीं पे क्लियर नहीं लिखी है। आप जैसे इंग्लिश में अगर ज़्यादा ले आए, हिंदी में कम ले आए, तो उसको एडजस्ट कर लिया जाएगा। जैसे इंग्लिश में 20 ले आए और हिंदी में 5 ले आए, तो उसको 25 नंबर मान लिया जाएगा। इस प्रकार की जानकारी कहीं पे लिखी हुई नहीं है। अब इस कंडीशन में होता क्या है, जो लिखा हुआ है उसी को समझेंगे और उसको मानेंगे। ठीक है, अब साफ साफ लिखा हुआ है, आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे। मिनिमम स्पीड लिखा हुआ है, कम से कम स्पीड। आप स्पीड को देखिए, अब अभी नंबर पे मत जाइए, सीधे स्पीड को देखिए। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ है 8000, मिनिमम स्पीड शुड बी 8000 की डिप्रेशन पर आवर। मतलब आपको जो है 8000 की का मतलब समझिए आप कि 27 की स्पीड, 27 की स्पीड कम से कम होनी चाहिए। फिर आगे क्या लिखा है इनने, डाटा विल हैव टू बी फेड इन ड्यूअल लैंग्वेज। दोनों लैंग्वेज में डाटा फिट होना चाहिए, ये इनने लिखा हुआ है। दोनों लैंग्वेज में डाटा आपको फिट करना होगा, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। मतलब दोनों में आपने टाइपिंग करनी होगी। और इसी के ठीक आगे ये लिखा हुआ है इनने 8000 की इनको स्पीड चाहिए, 27 की स्पीड चाहिए और दोनों लैंग्वेज में टाइपिंग करनी है। तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं? इसको हम इस प्रकार से समझ सकते हैं कि इनको हिंदी में भी 27 की स्पीड चाहिए और इंग्लिश में भी कम से कम 27 की स्पीड चाहिए इनको। अगर किसी की हिंदी में, किसी की अगर इंग्लिश में 40 की स्पीड आ जाती है और हिंदी में उसकी 20 की स्पीड आती है, तो उस कंडीशन में भी ये बाहर कर सकते हैं। अगर ये कंडीशन बन जाती है तो उस कंडीशन में भी बाहर कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है कि कम से कम 27 की स्पीड होनी चाहिए, ये लिखा हुआ है। आप ये मान के चलिए, अपने दिमाग में ये चीज़ बैठाइए, कम से कम स्पीड 27 की होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इंग्लिश टाइपिंग अगर अच्छे से पकड़ बना लोगे और हिंदी में आपकी कम आ जाएगी तो आप निकल जाओगे। ऐसा आप ना मान के चलें, आप ये मान के चलें कि आपको इंग्लिश में भी 27 से ऊपर की स्पीड निकालनी है और हिंदी में भी 27 से ऊपर की स्पीड निकालनी है, तब जाके आप क्वालिफाई हो पाओगे। बाकी फिर सेफ जोन में आने के लिए कम से कम आपको 40 से ऊपर स्पीड रखनी पड़ेगी दोनों में। ये नौकरी पाने के लिए कम से कम 40 से ऊपर की स्पीड रखनी पड़ेगी, क्योंकि लड़के बहुत पहले से इंग्लिश टाइपिंग तो कई लोग सीख चुके हैं। इंग्लिश टाइपिंग कई लोग सीख चुके हैं। हिंदी में जो भी रुकेगा हिंदी में रुकेगा। आप ये मान के चलिए, जितने लड़के भी रुकेंगे टाइपिंग में वो हिंदी में रुकेंगे। इंग्लिश में आप ये मान के चलिए कि बहुत कम ही लोग ऐसे होंगे जो इंग्लिश की टाइपिंग नहीं निकाल पाएंगे। इंग्लिश की टाइपिंग ज़्यादातर लोग निकाल लेंगे। तो आप हिंदी की टाइपिंग में पकड़ बनाने की कोशिश करें, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करें इसका, और यही टाइपिंग आपको नौकरी भी दिलाएगी। आप ये चीज़ समझ गए होंगे, क्योंकि हिंदी थोड़ा सा इंग्लिश से अगर तुलना करें तो हिंदी की टाइपिंग थोड़ा सा टफ होती है, तो इसमें कई लड़के निकाल नहीं पाते हैं। और यही अगर जो जो इसमें अच्छी पकड़ बना लेगा तो वही इस नौकरी को प्राप्त कर पाएगा। तो ये चीज़ें आप समझ गए होंगे जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। बाकी अगर इस तरह की कोई भी अगर डिटेल निकल कर आएगी इन फ्यूचर, अगर ऐसी कोई शॉर्ट नोटिस निकल के आता है या कुछ भी ऐसे निकल के आती हैं ये चीज़ें, तो उसके लिए अलग से मैं वीडियो बना के आपको बता दूंगा। अगर मुझे लगेगा कि आपको विस्तार से समझाना है तो मैं वीडियो में बता दूंगा,
अगर मुझे लगेगा कि आपको कमेंट में रिप्लाई करके चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी तो कमेंट में आपको रिप्लाई कर दूंगा। आशा करता हूँ ये चीज़ें जिसको भी इस तरह के जो डाउट्स होंगे वो डाउट्स ये चीज़ें समझ गए होंगे। फिलहाल आपको ये सब डाउट्स नहीं रखने हैं मन में, आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में अपनी पकड़ बनाने की कोशिश करनी है। बाकी आप अगर इंस्टीट्यूट में सीखते हो तो वो भी ठीक है, अगर घर पे सीख रहे हो तब तो आपको कम से कम लाइव आ जाया करो। सुबह 10 बजे मैं लाइव आता हूँ टाइपिंग सिखाने के लिए, आप लाइव मुझसे ज्वाइन कर सकते हो। और जो ड्रिल है, टाइपिंग की जो ड्रिल होती है ना, शुरुआती अभ्यास, वो आधा एक घंटा भी आप मेरे साथ कर लोगे ना, उससे आपको बहुत फ़र्क पड़ जाएगा। जैसे अगर पूरा दिन आप खाली हो, आधा एक घंटा भी बैठ के मेरे साथ टाइपिंग करोगे, मैं यहाँ कीबोर्ड पे टाइप करते हुए लाइव टाइप करता हूँ मैं, जो जो अभ्यास मैं करूँगा, शुरुआती बेसिक अभ्यास मैं आपको कराऊंगा, वो भी कर लोगे ना तो आपका हाथ सेट हो जाएगा कीबोर्ड में हाथ सेट हो जाएगा तो फिर स्पीड अपने आप ही, जो आपकी स्पीड आएगी वो एक्यूरेसी वाली होगी, बिना गलतियों वाली स्पीड होगी, उससे आपको ये फायदा होगा। आधा एक घंटा भी कर लोगे ना उस अभ्यास को तो उससे आपको बहुत फ़र्क देखने को मिलेगा। ये चीज़ें आप समझ गए होगे। बाकी आपको जो भी सही लगे आप वो चीज़ कर सकते हैं। और जिन लोगों ने भी अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में टाइपिंग की एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।